तूफान मोन्था के असरात के तहत तेलंगाना में 27 से 30 अक्टूबर तक शदीद बारिश की पेशकशी की गई है। ये तूफान 28 अक्टूबर को आंध्र प्रदेश के साहिल से टकराने वाला है, जिसका बराह रास्त असर तेलंगाना के मशरकी और जनूबी अजला पर पड़ेगा। महकमा मौसमियात ने 28 अक्टूबर के लिए जयशंकर, भूपालपल्ली, मुलुगु, भद्राद्री कोत्तागुडम और महबूबाबाद अजला में रेड अलर्ट जारी किया है, जहां शदीद बारिश का इम्कान है। खम्मम, वरंगल और करीबी इलाकों में भी तेज बारिश, गरज चमक और 40 से 60 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से हवा चलने की वार्निंग दी गई है। रियासती हुकूमत ने सैलाब और ट्रैफिक में रुकावटों के खदशे के पेश नज़र तमाम जिला हुक्काम को हाई अलर्ट रहने की हिदायत दी। इधर हैदराबाद में बादल छाए रहने और हल्की से दरमियानी बारिश की तवक्को है।